तुम्हारी शादी में मुझे बुलाओगे ना, या ऐसी लड़की को क्यों बुलाना सोचकर भूल जाओगे? क्या तुम भी? शादी की सारी तैयारियां मैं करूंगी, चलेगा ना? चल निकल बाहर। सर एक मिनट रुकिए, बाहर चलते हैं, तब तक ये कपड़े पहन लेगी। वो कुछ भी है बाहर बात कर लेंगे, आ जाइए। पुलिस वाले को रोक रहा है तू? मैटर क्या है देखने दे। इसके साथ किसी ने कुछ किया है या फिर कुछ नहीं किया तो देख के ही पता चलेगा ना। पुलिस पर हाथ उठाया तूने? सर पहले क्या हुआ वो सुनिए। क्या सुनूं मैं? सबको थाने ले चलो। सर इस वाले पर हाथ उठाएगा तू? पुलिस वाले पर? आप बोले क्या? अगर आपने उसे जेल में डाल दिया तो उसकी पूरी जिंदगी पर। तू ध्यान से सुन, बेचारे तेरे पिताजी ने पैर पकड़ कर विनती की है, इसलिए छोड़ रहा हूँ इस बार।